भारत ने पाकिस्तान से हुए आतंकवादी हमले और सीमा पार से आतंकवाद पर कड़ा विरोध व्यक्त किया है। विदेश सचिव एस जयशंकर ने भारत में पाकिस्तान के उच्चायुक्त अब्दुल बासित को कल इस मामले में विदेश मंत्रालय बुलाया। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने कहा कि विदेश सचिव ने बासित को साफ कहा है कि पाकिस्तान का ये रवैया एक गंभीर मसला है। इस बीच घाटी में अधिकांश जगहों से कर्फ्यू हटने के बाद सामान्य हालात होते नजर आ रहे हैं। उड़ी में हुए आतंकी हमले के बाद पाकिस्तान के खिलाफ भारत का रुख बेहद सख्त बना हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पाकिस्तान के खिलाफ जोरदार अभियान छेड़ने के बाद भारत ने अब पाकिस्तान के उच्चायुक्त अब्दुल बासित को समन किया। विदेश सचिव एस जयशंकर ने बासित को उड़ी हमले में पाक की भूमिका की जानकारी देते हुए सख्त संदेश दिया। विदेश मंत्रालय ने कहा कि पाकिस्तान आतंकवादियों को समर्थन देना बंद करे। The latest terrorist attack in Uri only underlines that the infrastructure of terrorism in Pakistan remains active. We demand that Pakistan live up to its public commitment to refrain from supporting and sponsoring terrorism against India. इस बीच रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने कहा कि उड़ी हमले में अगर कोई सुरक्षा चूक हुई है तो सेना उसे सही करने के उपाय करेगी ताकि ऐसी गलती दोबारा न हो। We will definitely find out what went wrong. Also take steps to ensure that it doesn't go wrong again. And also, I think the country needs to ensure that the repetition of wrongs does not repeat again and again. उड़ी में आतंकवादी हमले के बाद पैदा हुए हालात पर चर्चा के लिए सुरक्षा मामलों की कैबिनेट समिति की अहम बैठक बुधवार को हुई। सूत्रों के मुताबिक कैबिनेट में उड़ी हमले के बाद भारत की प्रतिक्रिया को लेकर रणनीति बनी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में हुई इस बैठक में गृह मंत्री राजनाथ सिंह, वित्त मंत्री अरुण जेटली, रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर, विदेश मंत्री सुषमा स्वराज, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल आदि शामिल हुए। सूत्रों के अनुसार इंटेलिजेंस ब्यूरो और सेना के अफसरों ने प्रधानमंत्री मोदी को घाटी के ताजा हालात की जानकारी दी। उड़ी हमले के बाद सेना ने आतंकियों से निपटने के लिए क्या क्या कदम उठाए ये भी बताया गया। रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने कहा कि उड़ी हमले पर पीएम का बयान काफी गंभीर है और सरकार तय करेगी कि उसे उड़ी हमले के बाद कैसी प्रतिक्रिया देनी है। We will take a proper reading of everything, and I don't think the Prime Minister's initial word that those who are responsible will be punished will go as just a mere statement. How to punish, that is for us to work out. We are quite serious about it. उधर जम्मू कश्मीर में उड़ी के आतंकी हमले के बाद सेना का अभियान जारी है। नियंत्रण रेखा के निकट सेना का घुसपैठ रोधी अभियान बुधवार को दूसरे दिन भी जारी रहा। सेना के मुताबिक उड़ी और नौगाम सेक्टर में नियंत्रण रेखा के निकट अभियान जारी है। वैसे बुरहान वानी की मौत के बाद कश्मीर घाटी में पैदा हुए हालात में सुधार हो रहा है और अब ज्यादातर इलाकों से कर्फ्यू हट गया है और तमाम जरूरी सेवाएं बहाल हो गई हैं। अभी भी आपने देखा होगा बाजार में जाके काफी जगह आधी दुकानें खुली हैं। तो आधी दुकान खुलने का मतलब है कि लोग चाहते हैं कि जो है बाजार खुले, बाकी जगह शुरू हुआ है और ऐसा ऐसा पब्लिक में एक कॉन्फिडेंस आ रहा है और आने वाले वक्त में लगता है कि हालात ठीक हो जाएंगे। इस बीच उड़ी हमले के बाद भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा क्षेत्र में सुरक्षा बढ़ा दी गई है और सीमा सुरक्षा बल ने बॉर्डर पर अलर्ट जारी किया है। हम लोग फिलहाल जो सीमा है, हमारा जो रोल है उसमें हम लोग पूरी तरह से मुस्तैद हैं और किसी तरह की किसी भी हरकत का, यही हम लोगों ने बोला है, अगर कुछ मामूली सी भी हरकत होती है तो ईंट का जवाब पत्थर से देने का सीधा प्रिंसिपल है। कुल मिलाकर उड़ी हमले के बाद सरकार और सुरक्षा बल दोनों सतर्क हैं और पाकिस्तान को भी लगातार सख्त संदेश दिया जा रहा है। श्रीनगर से रामा त्यागी और दिल्ली से सुधाकर दास के साथ डीडी न्यूज।